नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम लेके आए हैं जर्मन शेफर्ड की सेमी एडल्ट फीमेल। दोस्तों, लॉन्ग कोट में है ये फीमेल। अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो आप ओनर से कांटेक्ट कर सकते हैं। ओनर के नंबर कमेंट बॉक्स में दे दिए गए हैं, वहां से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छी क्वालिटी में है और लॉन्ग टेल है। दोस्तों, देखने से अच्छी लग रही है, क्वालिटी है और लॉन्ग कोट में है। तो दोस्तों, अगर आपको यह फीमेल लेनी है, आपको जर्मन शेफर्ड लॉन्ग कोट, तो आप कमेंट बॉक्स में मोबाइल नंबर दिए गए हैं, वहां पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं ओनर से। दोस्त को वीडियो में जानकारी पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करें, और अगर आप चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, घंटे वाले बटन को दबा दें। और दोस्तों, व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक में जरूर शेयर करें। और अगर आप दोस्तों अपने पप्पी सेल करवाना चाहते हैं हमारे चैनल के माध्यम से, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू।